दिमाग भी अपसेट हो जाए जितनी कई तो आया जितने फोन ना भी कहीं बेटा है नींद और बनने वाला आप तुलसीदास जी हैं, तुलसीदास ने भी आपको कहानी है। एक तो वाल्मीकि की रामायण है, एक तुलसीदास हाँ की। तो तुलसीदास को आपकी लुगाई का बहुत प्रेम कितो मान लीजिए आज युग में तो मोबाइल में प्रेम है, कितो भी ना प्रेम हाँ, है, हाँ, क्या नाटक में नए है और नए है नहीं लोग अलबेल होते हैं लुगाई तो बाकी बा मतलब इन्हें आत्मज्ञान समझदारी करेंगे हाँ वास्ते भी था जाकर और मन भी था रावे नो भी यहाँ कोई एक के हो गए वो आप करे बोली नहीं भी उनको समाचार आ गया होगा बिना बोले भी उनकी अरे आगे पूछो ये तुलसीदास की माँ को नाम ऋषि हो हाँ एक मिनट रुको 2 मिनट में ऐड हो पास है तो गए गाँव बीच तो गए सासरे को फिर वो तो आप गाँव में फिर उधर सासरे लगाई है वो सासरे बेचारा नदी है और बाप पार करने सासरे वाले सर तो बेटा मतलब मैं तो लिया तो पण दिन जीवियो लोग जानो बट जरूरी व्याकुल हो गया है लोई मिली को व्याकुल हो गया मुद्दो चिट्ठो आवे मुद्दो बनकाठ की नाव बना के बिने नदी पार हो मुद्दो बैठ गए काठ की नाव समझ गए हाँ ये तो घोर लोई का मां मुद्दे का नाम देखी पार हो उनका उनका दरेड़ा હવે તમારે પર સુના કોને એ ઉપર સરપ હો બિના હો દેવડે તમને લે બેન પકડી છે જાગે લુગાઈ ને पर पूछो भी एक ही रात गाड़ियाँ किया बोले मैं तो एक काट की नाव एक भी बच्चे ले गए हूँ जो तो लड़को जो तो आ गया बच्चा बच्चा गरीब है जिन्हों जो नाव बताया नाव बड़ा मुझको गांडो ये और भरना दे रबड़ काटी पानी रबड़ हो इनमें वो कर देख लो किताब पढ़ो ओके पानी आ रहा होगा नहीं वो चली लो फिर वो लुगाई भी ना मेरा ज्ञान